बॉलीवुड के दो न्यू कमर्स सुर्खियों में इन दिनों बने हुए हैं। जी हाँ, हम बात यहाँ सारा और कार्तिक की कर रहे हैं। दोनों को हाल ही में बाइक राइड पर देखा गया। दरअसल दोनों इन दिनों फिल्म लव आजकल 2 की शूटिंग के लिए दिल्ली पहुंचे हुए हैं। दोनों की एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें कार्तिक सारा को बाइक राइड करा रहे हैं। फिल्म के सेट से पहले भी कई फोटो और वीडियो लीक हो चुकी है और फैंस दोनों की ऑफ स्क्रीन केमिस्ट्री को भी खासा पसंद करती है। अब देखना दिलचस्प होगा कि इम्तियाज अली की फिल्म लव आजकल 2 कितनी हिट होती है और सारा कार्तिक की ऑफ स्क्रीन से ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री कितनी फिट होती है। बॉलीवुड के अपडेट्स और गॉसिप न्यूज के लिए माया हुई कट सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे अपडेट्स जानने के लिए बेल आइकन जरूर प्रेस करें।